देख सकते हैं हमारा एम्पलीफायर जो इसमें बेस ट्रेबल बोर्ड फिट किया है। और तेरी ये देख सकते हैं बेस ट्रेबल बोर्ड इसमें, जो यहाँ पे हमारा अभी एक ही चैनल का काम है, इसलिए एक चैनल में हम इसमें बेस ट्रेबल का वॉल्यूम लगाए हैं जो इसमें सेट हुआ है इस एम्पलीफायर में ऊपर वाले चैनल में। और ये हमारा जो बेस के लिए जो 400 वाट बोर्ड लगा हुआ है इसी में फिट किया। और इसमें ये बोर्ड 12 वोल्ट से चलता है, तो 12 वोल्ट से इधर चलाने के लिए ये हमारा हो गया 3030 ट्रांसफार्मर। और ये इसमें DTH का पावर सप्लाई लगाए हैं, देख सकते हैं, जो इसमें कि 12 वोल्ट देने के लिए और हमारे कार को चलाने के लिए 5 वोल्ट से। देख सकते हैं बिल्कुल सही आ रहा है, बिल्कुल बेस्ट साउंड आ रहा है इसमें, थोड़ा सा भी हमिंग नहीं है। ये देख सकते हैं इसका कनेक्शन यहीं पे इसका मेन लीड पे वायर दिया है इसका, इसमें मेन पावर सप्लाई। और ये 5 वोल्ट के लिए यहाँ पे 5 वोल्ट दे दिए कार्ड के लिए। और ये भी हमारा UV मीटर लाइट चलेगा यहाँ पे, और 12 वोल्ट यहाँ से दे दिए हम इसको कार्ड को चलाने के लिए, ऑडियो कार्ड को। थोड़ा आवाज़ साउंड चेक कर लेते हैं, चालू करते हैं। देख सकते हैं फिट हमारा चालू हो गया, साउंड पूरा 0 है, बढ़ा रहे हैं। बेस कम कर लेते हैं, बेस बहुत अच्छा है। और ट्रेवल यहाँ पे बेस अब साउंड पूरा हो गया। एक बार आपको हमिंग सुना देते, बेस भी खोलकर पूरा खोलकर हमिंग आ रहा है नहीं आ रहा है। देख सकते हैं कोई भी हमिंग नहीं आ रहा है। ये हमारा बॉक्स है, बॉक्स के पास हम मोबाइल के स्पीकर कर रहे हैं, देख सकते हैं थोड़ा सा भी हमिंग नहीं है। सॉन्ग प्ले करो, थोड़ा देर का ही वीडियो है मगर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कोई भी देख सकते हैं हमारा सॉन्ग चालू हो चुका है। ये रहा हमारा ट्रेवल में अभी बज रहा है मोबाइल पे साउंड को। देख सकते हैं NCS का फोन लगाए नहीं तो कॉपीराइट आए थे हमारे वीडियो में, देख सकते हैं फुल आवाज़ दे दिए। देखिए आवाज़ कम कर दिए। एक बार बेस खोलते हैं, ये देखिए बेस। ये रहा हमारा ट्रेबल, बेस कम कर दिए, साउंड भी कम कर दिए। पूरा वीडियो हेडफोन लगा कर देखिएगा तभी साउंड का पता लगेगा ऐसा साउंड क्या है। और ये सबसे बेस्ट ट्रेवल किट है 4558 ICBT गोल्ड लक का है, ये देख सकते हैं। बहुत ही बेस्ट साउंड आ रहा है इसका, थोड़ा सा भी इसमें हमिंग नहीं है। एक बार और सॉन्ग प्ले कर देते हैं, कोई दूसरा सॉन्ग। थोड़ा सा भी हमिंग नहीं है, बहुत ही बेस्ट साउंड आ रहा है हमारा। ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, वीडियो पूरा देखें, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। ठीक है, वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। पहले इसको फिट कर लेते हैं अच्छे से, तब दिखाते हैं। देख सकते हैं पूरे अच्छे से यहाँ पे ये बोर्ड यहाँ पे अच्छे से फिट कर दिए। ये देख सकते हैं पूरा चिपका दिए ग्लू गन से, और इसको यहाँ पे लगा दिए।